नमस्कार दोस्तों, आप सभी वीडियो देखने वालों को मेरा जय हिंद। और मैं डॉक्टर विवेक तिवारी आज आप लोगों के सामने फिर एक बार एक नए टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूँ। और आज का मेरा जो टॉपिक है वो है बायोकेमिक नंबर 6। तो दोस्तों, हम लोगों ने जो अभी बायोकेमिक सीरीज स्टार्ट की है बायोकेमिक कॉम्बिनेशन की, उसके अंतर्गत हम लोग बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 के बारे में आज डिस्कस करेंगे, जो कि होता है कफ के लिए। तो कफ जो कि आज एक बहुत आम तौर पर हर किसी को होने लगी है। और कफ जो होता है स्पेशली एलर्जेंस की वजह से होता है। कुछ लोगों को जैसे डस्ट की वजह से होने लगती है। जो हमारे एयरवे होता है, श्वास नली, उसमें कुछ इन्फ्लामेशन हो जाती है एलर्जेंस की वजह से, या नैरोइंग हो जाती है, जिसकी वजह से हमें डिफ़िकल्टी होती है। एक्सपायरेशन जब हम करते हैं, सांस को जब बाहर निकालते हैं, तो उस समय खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है। तो उस खड़खड़ाहट के कारण क्या है, हमें खांसी आती है। तो उस खांसी में हो सकता है कि कभी कफ आए, कभी हो सकता है कफ ना भी आए। यदि कुछ लंग्स में इन्फेक्शन हुआ है, कोई डिसीज़ हो गई है, तो उसकी वजह से हो सकता है कफ भी आ सकता है। तो खांसी भी जो होती है अलग अलग प्रकार की होती है, ड्राई वेट किस टाइप की है। तो किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे वो एलर्जी की वजह से हो, इन्फेक्शन की वजह से हो, या किसी भी बीमारी के कारण हो, और किसी भी उसका शायद उसमें हो सकता है कि पस आ रहा हो, कफ आ रहा हो, या कफ ना आ रहा हो। तो दोनों ही कारण में ये जो बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 है बहुत अफेक्टिव है। और यदि आप इसको यूज़ करते हैं तो खांसी से हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। और आजकल देखा जा रहा है कि खांसी की जो समस्या है बहुत कॉमन होते जा रही है। हर किसी को खांसी हो रही है। बच्चों को जो कफ होता है तो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक होता है, उसमें ना तो कोई एंटीबायोटिक असर कर रहा है, ना कोई कफ सिरप असर कर रहा है। तो उसमें जो हायर डोज हमें देना पड़ता है, तो जो हायर डोज लेने के बाद भी काफ़ी लंबा लॉन्ग टाइम तक सफ़र करना पड़ता है। हो सकता है काफ़ी पेशेंट जो आ रहे हैं मेरे पास कफ के, देखा जाता है कि 4-5 महीने हो गए, खांसी बंद ही नहीं हो रही है। सारे मेडिसिन ले चुके हैं, इंजेक्शन लग चुके हैं, एंटीबायोटिक ले चुके हैं, लेकिन उनका जो खांसी की समस्या है वो बंद नहीं हो रही है। तो हमें इस समय क्या करना है, कौन सी एक मेडिसिन है एक कॉमन जो हर प्रकार की खांसी में हमें आराम देगी। तो दोस्तों, वो मेडिसिन है बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6। यदि हम बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 यूज़ करते हैं तो इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और ये डिपेंड करता है कि किस टाइप की खांसी है, उसके हिसाब से हमें इसका डोज रखना है। तो आमतौर पर जो हमें बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 देना है, वो बड़े लोग यदि हैं, एडल्ट हैं, तो उनमें 4-4 गोली हर 3-4 घंटे पे यूज़ करना है। दिन में कुल मिलाकर 4 या 5 बार हमें लेना है। और यदि बच्चे हैं तो बच्चों में हम लोगों को इस कॉम्बिनेशन की जो मात्रा है, डोज है, वो रखना है 2-2 गोली दिन में 4 से 5 बार लेना है। बच्चों बहुत छोटा है, यदि गोली नहीं ले पा रहा है तो उसको हम 1 चम्मच पानी में 2 गोली को, या फिर 1 चम्मच दूध में 2 गोली को पीस कर हमें पिलाना है। तो इससे जो एयरवेज है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं। जो इन्फ्लामेशन हुई है या नैरोइंग हुई है वो बिल्कुल ठीक होगी, इन्फेक्शन दूर होगा। और इसके साथ जो जिन लोगों को समस्या होती है एलर्जिक कफ की, कि यदि फ्रिक्वेंटली बार बार होता है, थोड़ा सा भी उनको ठंड बर्दाश्त नहीं होती है, थोड़ा सा भी कुछ ठंडा खाया बर्दाश्त नहीं होता है, या थोड़ा सा डस्ट में गए, वो कहीं धूल उड़ रही है तो तुरंत खांसी की समस्या हो जाती है, कहीं धुआं निकल रहा है और धुएं की एलर्जी हो जाती है। तो किसी भी प्रकार की एलर्जी है, या फिर बहुत बार बार खांसी चल रही है, तो इस प्रकार की समस्या में यदि हम ये 2.5 से 3 महीने यदि रेगुलर लेते हैं तो हम इस समस्या को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। और यदि कोई विशेष बीमारी के कारण खांसी चल रही है तो फिर, या फिर काफ़ी लंबा समय हो गया है बिल्कुल कम नहीं हो रही है, तो ये जो मेडिसिन है बायोकेम कॉम्बिनेशन नंबर 6, ये आपको काफ़ी हद तक रिलीफ देगी। और इसके साथ यदि आप एक मेडिसिन लेते हैं होम्योपैथी की, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन होती है, जो कि हम पर्सनालिटी के आधार पर देते हैं, अलग अलग पर्सनालिटी के लोगों को अलग अलग मेडिसिन होती है। तो आप किसी अच्छे आपके नियरेस्ट जो होम्योपैथिक फिजिशियन है उसको दिखाकर वो मेडिसिन ले सकते हैं। उसके साथ आप ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 जनरली अपने घर पे यूज़ कर सकते हैं। तो इससे आपको काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। तो ये हर प्रकार की खांसी के लिए बहुत अफेक्टिव दवाई है, तो आप इसको एक बार यूज़ करके देखें। तो ये मेडिसिन आप घर पर भी रख सकते हैं। कभी किसी को दिक्कत हो तो आप लोग कफ सिरप की जगह इसको यूज़ करें, क्योंकि जो कफ सिरप है या दूसरी दवाइयाँ आती हैं उनमें काफ़ी एडिक्शन होता है कि पेशेंट एडिक्ट हो जाता है, काफ़ी साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं उनके, और लंग्स में आगे चल के दिक्कत आने लगती है उनके साइड इफ़ेक्ट के कारण। तो वो उसमें ठीक होने में काफ़ी दिक्कत होती है। इसलिए आप ये यूज़ करें बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6।
तो आज का जो मेरा टॉपिक था बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 के बारे में, जो कि खांसी के बारे में था, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। नेक्स्ट वीडियो में आपको बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 7 के बारे में बता रहा हूँ, जो कि आपको एक सबसे घातक बीमारी जो है आजकल वो है शुगर की, डायबिटीज़ मेलाइटस। तो डायबिटीज़ मेलाइटस के दुष्परिणामों को रोकने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके लिए मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 7 के बारे में। तो इसको देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आपको जैसे मैं वीडियो डालता हूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों, मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।